अब ट्रिपलेट बनाना हुआ आसान। मैं आपको एक फॉर्मूले बताऊंगा, एक तो इवन नंबर के लिए, एक ओड नंबर के लिए। अगर आप इनको देख लेंगे और सीख लेंगे तो आपको कभी भी एक नंबर से ट्रिपलेट बनाना हो चुटकियों में बना सकते हैं। आइए देखिए, अगर हमारे पास लेट सपोज ओड नंबर है, ओड नंबर से हम मान लेते हैं कि भाई n अगर 3 है तो हमारे पास अगर इसका ट्रिपलेट बनाने हो तो कैसे बनेंगे। तो यहाँ पर देखिए n की जगह 3 पुट करूंगा, यानी 9 का 3 का स्क्वायर 9 बटे 2 माइनस 0.5, तो ये कितना आ जाएगा 4.5, 4.5 में से आधा क्या होगा तो 4, और ये हो गया, इसकी 3 ही वैल्यू थी और इसकी कितनी हो जाएगी वही 4.5 प्लस 0.5, तो ये हो जाएगा 5। तो हमारे पास क्या ट्रिपलेट बनता है 3 4 5 का। इसी तरह आपको कोई भी आप इवन नंबर रख लीजिए, उसका ट्रिपलेट बनाना हो तो ऐसे हो जाएगा। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें, कॉन्सेप्ट अच्छा लगा हो तो शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू।